दोस्तों क्या आपको पता है कि ट्रेन के इस डिब्बे में बैठकर अगर सफर करते हैं तो आपको जेल भी जाना पड़ सकता है। अक्सर लोग ट्रेन के किसी भी कोच में जाकर बैठ जाते हैं और अपने सफर को करने लगते हैं। तो आइए जानते हैं आखिर वो ट्रेन की कौन सी कोच है जिसमें आपको कभी भी नहीं बैठना चाहिए। तो वीडियो को लाइक कर दे और आपका अपना चैनल द ट्रेन फैक्ट को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। वैसे तो ट्रेन के उसी डिब्बे में अपना सफर करना चाहिए जिस डिब्बे में आपने टिकट लिया है। रेलवे के एक नियम के मुताबिक अगर कोई यात्री ट्रेन के उस कोच में सफर करते हुए पकड़ा जाता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी या फिर उसको जेल भी जाना पड़ सकता है। और वह कोच सभी ट्रेनों में होती है जिसका नाम पेंट्री कार है। अगर स्पेशल ऑर्डर के लिए गर्म दूध, पानी आदि लेने के लिए जा सकते हैं, लेकिन इस कोच में सफर करना बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। क्या आप कभी ट्रेन के पेंट्री कोच में गए हैं? कमेंट में यस या नो लिखकर जरूर बताना और क्या खरीदने के लिए।